अगर दवा ही जहर का काम करने लगे तो ये एक बड़ी चिंता की बात है। हाल ही में बच्चों को खांसी की सिरप देने पर सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया है। दरअसल राजस्थान और मध्य प्रदेश में कफ सिरप पीने से 11 बच्चों की मौत की खबर के बाद पूरे देश में दहशत फैल गई। इसी के चलते सरकार ने एक एडवाइजरी जारी की है कि 2 साल से कम उम्र के बच्चों को खांसी और जुकाम की दवा ना दी जाए। जानकारी के अनुसार श्रेयसन फार्मास्यूटिकल कंपनी की कोल्ड रेफ कफ सिरप पीने से बच्चों की मौत हुई थी, जिसके बाद इस सिरप की बिक्री पर रोक लगा दी गई है। अब से बच्चों को किसी भी दवा या सिरप बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं देना चाहिए। इस जानकारी को दूसरों तक जरूर पहुंचाएं ताकि माता पिता अपने बच्चों के प्रति सतर्क रह सकें।